प्यारे बच्चों, देखो टेडी बेयर। टेडी बेयर को हिंदी में टेडी बियर कहते हैं। ये बहुत मुलायम और प्यारा खिलौना होता है। ये है टेडी बियर। प्यारे बच्चों, देखो टॉय कार। टॉय कार को हिंदी में खिलौना कार कहते हैं। ये चलाने में मजेदार होती है। ये है खिलौना कार। प्यारे बच्चों, देखो डॉल। डॉल को हिंदी में गुड़िया कहते हैं। ये बच्चों की पसंदीदा होती है। ये है गुड़िया। प्यारे बच्चों, देखो रोबोट टॉय। रोबोट टॉय को हिंदी में रोबोट खिलौना कहते हैं। ये चल सकता है और आवाज भी करता है। ये है रोबोट खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो बिल्डिंग ब्लॉक्स। बिल्डिंग ब्लॉक्स को हिंदी में बिल्डिंग ब्लॉक्स कहते हैं। इनसे घर और चीजें बनाई जाती हैं। प्यारे बच्चों, देखो पजल। पजल को हिंदी में पहेली खेल कहते हैं। ये दिमाग तेज करता है। ये है पहेली खेल। प्यारे बच्चों, देखो टॉय ट्रेन। टॉय ट्रेन को हिंदी में खिलौना ट्रेन कहते हैं। ये पटरी पर चलती है। ये है खिलौना ट्रेन। प्यारे बच्चों, देखो बॉल। बॉल को हिंदी में गेंद कहते हैं। ये खेलने के लिए इस्तेमाल होती है। ये है गेंद। प्यारे बच्चों, देखो काइट। काइट को हिंदी में पतंग कहते हैं। ये आसमान में उड़ाई जाती है। ये है पतंग। प्यारे बच्चों, देखो टॉय गन। टॉय गन को हिंदी में खिलौना बंदूक कहते हैं। ये खेल खेल में इस्तेमाल होती है। ये है खिलौना बंदूक। प्यारे बच्चों, देखो रिमोट कार। रिमोट कार को हिंदी में रिमोट कार कहते हैं। इसे रिमोट से चलाया जाता है। ये है रिमोट कार। प्यारे बच्चों, देखो योयो। योयो को हिंदी में योयो कहते हैं। ये ऊपर नीचे चलता है। ये है योयो। प्यारे बच्चों, देखो स्पिनिंग टॉप। स्पिनिंग टॉप को हिंदी में लट्टू कहते हैं। ये घूमता है। ये है लट्टू। प्यारे बच्चों, देखो टॉय ड्रम। टॉय ड्रम को हिंदी में खिलौना ढोल कहते हैं। इसे बजाने में मजा आता है। ये है खिलौना ढोल। प्यारे बच्चों, देखो एक्शन फिगर। एक्शन फिगर को हिंदी में एक्शन फिगर कहते हैं। ये सुपर हीरो जैसा खिलौना होता है। ये है एक्शन फिगर। प्यारे बच्चों, देखो स्टफ्ड एनिमल। स्टफ्ड एनिमल को हिंदी में मुलायम खिलौना कहते हैं। ये गले लगाने में अच्छा लगता है। ये है मुलायम खिलौना। प्यारे बच्चों, देखो टॉय हेलीकॉप्टर। टॉय हेलीकॉप्टर को हिंदी में खिलौना हेलीकॉप्टर कहते हैं। यह उड़ने जैसा लगता ये है खिलौना हेलीकॉप्टर। प्यारे बच्चों, देखो टॉय किचन सेट। टॉय किचन सेट को हिंदी में खिलौना किचन सेट कहते हैं। इससे खाना बनाने का खेल खेला जाता है। खिलौना किचन सेट। प्यारे बच्चों, देखो वाटर गन। वाटर गन को हिंदी में पानी वाली पिचकारी कहते हैं। इससे पानी छिड़का जाता है। ये है पानी वाली पिचकारी। प्यारे बच्चों, देखो टॉय फोन। टॉय फोन को हिंदी में खिलौना फोन कहते हैं। इससे कॉल करने का खेल खेला जाता है। ये है खिलौना फोन। बच्चों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।